राम राम दोस्तों, हम आ गए हैं आज पल्सर की चेक करन आवाज। ठीक है, समझ गया। यो खड़ी अपनी पल्सर हरियाणा नंबर पेवा और यो अपना जोड़ीदार इसकी आयो। राम राम भाई सारे आइए ना। चलो एक चेक करते हैं इसकी आवाज। सर टोपा ले लेता हूँ। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। आपने तो देख ही ली होगी आवाज, मजा आया? अच्छा ठीक है, मजा आया ही होगा भाई साहब। पल्सर पर पैसे लाने हैं भी। और चैनल है सब्सक्राइब कर दियो। नया चैनल है अपना भाईचारा यूट्यूब चैनल, तब का शेयर कर दियो वीडियो ना। अर्जुन ने भाई मैं पल्सर लेनी होना तो फोन कर दियो, तेरी खड़ी है अपने दोदा। तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। जय बाबे जी।